मित्रों नमस्कार। आजकल हम सभी अपने अपने घरों में बंद हैं। ये एक ऐसा वक्त है कि हम अपने बारे में सोच सकते हैं, ऐसी तमाम चीजों पे ध्यान दे सकते हैं जो हम अपनी व्यस्तता के चलते पहले नहीं कर पाए। आइए ऐसे अवसर पर मैं आपको आमंत्रित करता हूं हिंदी साहित्य के कुछ ऐसे रचनाकारों से मैं आपका परिचय कराना चाहता हूं जो पूर्व से ही बड़े विख्यात हैं, लेकिन ये जानते हुए भी कि वो विख्यात हैं, क्लासिकल हैं, किसी न किसी वजह के चलते हम उनकी रचनाओं को नहीं पढ़ पाए, नहीं सुन पाए। तो ये एक मौका है कि हम एक अभियान चलाएं, एक कोशिश करें कि पुराने जो हमारे श्रेष्ठ कवि रहे हैं उनकी रचनाओं को हम सुने, पढ़ें, समझें और ये जानें कि हमारा साहित्य कितना समृद्ध है। मित्रों, हिंदी साहित्य में छायावाद एक युग का नाम है। 1916 के आसपास हिंदी में कल्पनापूर्ण, स्वच्छंद और एक भावुक रचनात्मक कार्यों की लहर उमड़ पड़ी। यह लहर पुरानी कविता से बहुत अलग थी। अब नई चीज जब सामने आती है तो लोग उसे कोई नया नाम देते हैं, तो इसे छायावाद का नाम दे दिया गया। लाक्षणिकता, चित्रमयता, नूतन प्रतीक विधान, व्यंग्यात्मकता, मधुरता, सरसता, ये सारे गुण इस कविता में थे। इस कविता में जयशंकर प्रसाद, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला, सुमित्रानंदन पंत, महादेवी वर्मा प्रमुख लोग रहे और बाद के कुछ रचनाकारों में जिनमें कि राम कुमार वर्मा का नाम लिया जा सकता है, माखनलाल चतुर्वेदी का नाम लिया जा सकता है, हरिवंश राय बच्चन, रामधारी सिंह दिनकर, ये भी छायावाद से काफी प्रभावित थे। तो मैं बहुत ज्यादा भूमिका नहीं बांध रहा हूं छायावाद की, मैं सीधे सीधे आपको ले चलता हूं सुमित्रानंदन पंत की उस रचना की तरफ जिस पर उन्हें 1960 में जाना गया और ये रचना उनकी एक कृति थी काला और बूढ़ा चांद। काला और बूढ़ा चांद जो 1960 में साहित्य अकादमी से पुरस्कृत हुई। तो उसी कृति का एक गीत मैं आपको दे रहा हूं, सुनिए और महसूस करिए कि हमारे पुराने कवि किस तरीके से लिखते थे और क्या ही बढ़िया लिखते थे। मेरा कैसा गान न पूछो मेरा कैसा गान, मेरा कैसा गान न पूछो मेरा कैसा गान, आज छाया बन वन मधुमाश, मुग्ध मुकुलों में गंधोच्छ्वास, लुढ़कता तृण तृण में उल्लास, डोलता पुलका कुल वातास, फूटता नव में स्वर्ण विहान, आज मेरे प्राणों में गान। मुझे न अपना ध्यान कभी रे रहा न जग का ज्ञान, मुझे न अपना ध्यान कभी रे रहा न जग का ज्ञान, सिहरते मेरे स्वर के साथ विश्व पुलकावली से तरुपात, पार करते अनंत अज्ञात गीत मेरे उठसाए प्रात, गान ही मेरे प्राण, अखिल प्राणों में मेरे गान, मेरा कैसा गान न पूछो मेरा कैसा गान।